गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज हम करेंगे रेडमी 4 का अनबॉक्सिंग वीडियो है ये। इस वीडियो में सबसे पहले हम डिवाइस को देख लेते हैं। डिवाइस को रखते हैं साइड, देखते हैं और अंदर क्या मिलता है। कुछ पेपर वर्क हमें मिल जाती है देखने को। हमें चार्जर मिल जाता है जिसकी रेटिंग है 0.35 एम्पियर। चार्जर अच्छा है, ठीक ठाक चार्ज कर लेता है। फास्ट चार्जर तो नहीं है। Xiaomi अपने डिवाइस के साथ कभी ईयरफोन नहीं देता। हाँ, सिम इजेक्टर टूल दिया है उसने, जो मैं निकाल के आपको दिखा दूंगा। ये है एक्सेसरीज जो हमें Redmi Note 4 के साथ देखने को मिल जाती है। Redmi 4 के साथ देखने को मिल जाती है। हम इस सबको रखते हैं साइड, क्योंकि हम इस सब में इंटरेस्ट नहीं है। हमें इंटरेस्ट है फ़ोन पे। फ़ोन में मैंने फिंगरप्रिंट सेंस कर लिया है। देखिए कितने फास्ट है ये। स्विच ऑन। फास्ट, बहुत फास्ट है। रेडमी का 4 का सेंसर बहुत फास्ट है। चलिए हम आपको दिखा देते हैं इसके अंदर की सेटिंग में जाके कौन सा एंड्रॉयड वर्जन हमें देखने को मिल जाता है। एंड्रॉयड वर्जन हमें मार्शमैलो मिलता है, मार्शमैलो मिल जाता है। और MIUI वर्जन 8.12, जिससे मैं फर्दर अपडेट अभी तक नहीं किया है। अपडेट मैं कर लूँगा तो आपको एक वीडियो बना के दिखा दूँगा। कुछ नोटिफिकेशन टॉगल्स मिल जाते हैं आपको, जैसे रीडिंग मोड, और उसमें बहुत सारे फीचर्स हैं। 3 फिंगर से ऐसे स्वाइप करिए तो ये फ़ोटो खींच लेगा आपको। अगर चाहे इसको स्क्रॉल करना होगा नीचे होती तो ये स्क्रॉल करके दिखा देती है आपको। इसमें बहुत सारे थीम्स देखने को मिल जाते हैं। इतने सारे थीम्स हैं। अब मैं आपको इसके फिजिकल ओवरव्यू दे। पीछे हमको हमें 13 मेगापिक्सल का एक कैमरा मिल जाता है विद LED फ्लैश। ऊपर की तरफ IR ब्लास्टर और माइक 3.5 mm ऑडियो जैक। नीचे को मिल जाता है एक माइक्रोफोन और एक स्पीकर, और वहाँ पे एक चार्जिंग कैपेसिटी भी है। इसके फ़ोटोज़ काफ़ी गुड आते हैं। मैंने लिए रखे हैं। तो ये था मेरा वीडियो। इसके पीछे पूरा मेटल बॉडी यूनिक डिज़ाइन मिल जाता है, जिससे ये लाइनिंग और भी अच्छे से बना रहा है। ये मैं दिखा देता हूँ आपको स्क्रीनशॉट। आपको इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट मिल जाता है देखने को। एक दफ़ा में 2 सिम। मैंने जियो सिम लगा रखा है इसमें।